देखो ये चिड़िया कैसे अपने बच्चे को बारिश के पानी से बचाती है, जिसे देखने के बाद लगता है कि किसी किताबों और बड़े बूढ़े की कहानी आज तक सच है। दोस्तों, माँ अपने बच्चे को किसी भी परिस्थिति में पाल सकती है, उसके लिए कोई मौसम मायने नहीं रखता। फैक्ट नंबर 2, सभी पक्षियों में टिटेरी, शुतुरमुर्ग, पेंगुइन, एमू और कीवी एक ऐसे पक्षी हैं जो कि वृक्ष पर नहीं बैठते। फैक्ट नंबर 3, दोस्तों फीमेल ईगल जब 2 अंडे देती है तो कुछ समय बाद उन अंडों से बच्चे बाहर आते हैं और बाहर आने के बाद वे आपस में लड़ाई करते हैं और उस लड़ाई में जो बच्चा हार जाता है तो ईगल उस कमजोर बच्चे को मारकर खा जाती है। वैसे दोस्तों, आप अपनी माँ से कितना प्यार करते हो कमेंट कर बताना।